तो हेलो फ्रेंड्स, ये है ऑल्टो का 800 जिसमें ये मिसिंग कर रहा। तो इसमें 3 स्पार्क प्लग है और 3 इग्निटर है। तो इसका 2 नंबर का जो इग्निटर है, इग्निटर कॉइल वो काम नहीं कर रहा था। 1 नंबर और 3 नंबर इग्निटर कॉइल काम कर रहा है। तो इसका तीनों इग्निटर कॉइल खोलेंगे और इसका जो 2 नंबर का जो इग्निटर कॉइल है उसको हम लोग चेंज करेंगे। और ये स्पार्क प्लग है, ये स्पार्क प्लग तीनों ही चेंज कर देंगे क्योंकि इसका एनजीके का स्पार्क प्लग है और गाड़ी चल गया है 1 लाख किलोमीटर। और ये है इग्निटर कॉइल 2 नंबर का, इसको भी हम लोग चेंज कर देंगे तो मिसिंग प्रॉब्लम ख़त्म हो जाएगा।